जय माइला साला चूं पो दिन रात एक कर रखा है यार, इसने मेरा सर दर्द कर रखा है। पता कैसे ये बंद होगा? अगर आप भी चाह रहे हैं कि अगर आपका ये मसला आ रहा है तो आपको पता होना चाहिए ये किस तरह बंद होगा और ये मसला क्यों आ रहा है। पहले तो मैं आपको बता दूं, अगर आपको ये मसला आ रहा है, बीप या बज़र की आवाज़ आ रही है आपके DVR से, तो उसका सिंपल सा ये है कि ये मोस्टली 90% चांस है कि आपकी हार्ड डिस्क जो है ना वो ख़राब होगी। अगर वो ख़राब होगी है तो यहाँ पर आपको यहाँ पे शो करेगा एंड जो Hikvision है, Hikvision का यहाँ पे रेड कलर का रिकॉर्डिंग का बटन आ रहा होता है, आइकन नज़र आता हो, वो नहीं हो शो होगा। यहाँ पे देखिए बेल के साथ यहाँ पे भी शो नहीं हो रहा, वहाँ पे शो होता है। इट्स मीन्स कि रिकॉर्डिंग नहीं कर रहा और बज़र इसका बज रहा है बार बार, तो इसकी हार्ड ख़राब है। तो इसको बंद करने का, बीप को बंद करने का या बज़र को बंद करने का, जो बीपिंग करता है उसका सिंपल सा तरीका ये है कि इसको आप मेन्यू में चले जाओ, Hikvision के मेन्यू में चले जाओ और DVR के ओपन करने के बाद, तो इसको बंद करने का सिंपल सा तरीका है कि मेन्यू में चले जाओ। ठीक है, मेन्यू के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, फिर मैं आ जाता हूँ, इस तरह की सेटिंग ओपन हो जाएगी तो मैं कॉन्फ़िगरेशन में आ जाता हूँ। ठीक है, कॉन्फ़िगरेशन में आने के बाद यहाँ पर मैं नीचे आ जाता हूँ, इवेंट पे आ जाऊँगा। इवेंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर मेरे पास ये देखिए ये ऑप्शंस आ रही हैं। ठीक है, 1 2 3 4 5 6, तो मैं एक्सेप्शन के ऊपर क्लिक कर दूँगा। एक्सेप्शन क्लिक करने के बाद यहाँ पर मेरे पास कुछ इस तरह की ऑप्शंस आएंगी। ठीक है, इन ऑप्शंस के अंदर मैंने इवेंट हिंट के ऊपर मैंने क्लिक कर देना है और यहाँ पर HDD फुल को मैंने ऑल कर देना और यहाँ पर ये सारे आपने मेक श्योर कर लेना कि ये सारे अनचेक होने चाहिए और यहाँ पे आपने अप्लाई कर देना। जस्ट सिंपली अप्लाई करेंगे तो आपका ये जो बजर की आवाज़ है बीप करना बंद हो जाएगी। ये पैरामीटर सेट कन्फिगर हो गए हैं। ठीक है, होपफुली आपको समझ आ चुकी होगी कि अगर आपकी बीप कर रही है, चूँ फाँ कर रही है, तो उसको कैसे बंद करना है। ठीक है, होपफुली आपकी, थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।